अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये है ऑलराउंडर मशीन जो कि सारा साल का चारा बहुत ही आसानी से काटती है। छोटा सा कम्पैक्ट साइज़ होने की बदौलत कहीं पे भी आसानी से ले जाया जा सकता है। बड़ी सफाई से कटाई करती है, ज़मीन से सिर्फ 1 से 1.5 इंच ऊपर रख के। कंट्रोल सिस्टम बड़ा ही आसान है, दाएं बाएं मोड़ने के लिए क्लच और ब्रेक सिस्टम लगा हुआ है। 1 फुट से लेके 12 फुट तक की किसी भी किस्म की फसल या चारे की कटाई करते हैं। आप भी सख्त गर्मी और सख्त सर्दी से बचें और लेबर की झंझट से बचें, और अभी रब्ता करें हमारे दिए गए नंबर पर।